हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू बी फॉर एजुकेशन। आज का जो हमारा टॉपिक है, आज हम सीजीएल 2017 का क्या पैटर्न रहेगा और सेक्शन जो है इसके डिफरेंट सेक्शन है, 4 सेक्शन होते हैं इसके अंदर की क्या इंपॉर्टेंस है उसके बारे में बात करेंगे। जो सारे एस्पिरेंट होते हैं वो कभी जीएस छोड़ देते हैं, जीएस प्रॉपरली प्रिपेयर नहीं करते, कभी इंग्लिश प्रिपेयर नहीं करते, कभी मैथ्स नहीं ढंग से प्रिपेयर करवाते, कभी किसी का मैथ्स वीक पार्ट होता है, किसी का इंग्लिश, किसी का जीएस। जीएस का सब सोचते हैं कि 50 मार्क्स की तो है, छोड़ दो, कुछ इससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। तो उसके ऊपर हम आज बात करेंगे इंपॉर्टेंस क्या है और पैटर्न क्या है। सबसे पहले हमारा आता है टीयर 1। टीयर 1 में 4 सेक्शन होंगे, मैथ्स होगा, इंग्लिश होगा, जीएस होगा और रीजनिंग होगी। चारों सेक्शन के 25 क्वेश्चन ईच आएंगे और पर क्वेश्चन 2 मार्क्स का होगा। मैथ्स के 25 क्वेश्चन, इंग्लिश के 25 क्वेश्चन, रीजनिंग के 25 और जीएस के 25। ईच क्वेश्चन 2 मार्क्स का होगा। तो ऐसे हर एक जो सेक्शन होगा 50-50 मार्क्स के होंगे और जो जिसका सम टीयर 1 टोटल पेपर जो होगा 200 मार्क्स का होगा। जो एस्पिरेंट्स टीयर 1 को क्वालिफाई करेंगे वो जाएंगे टीयर 2 के लिए। अब टीयर 2 में 4 पेपर होते हैं, मैथ्स का, इंग्लिश का, जनरल स्टडी जिसके अंदर फिनेंस और इकोनॉमिक्स आती है, और स्टैटिस्टिक्स का। जो मैथ्स और इंग्लिश ये जो पार्ट है ये हर एक एस्पिरेंट को देना जरूरी है। जिसको कोई भी पोस्ट चाहिए सीजीएल से उसको ये पेपर देना जरूरी है। बट जो जनरल स्टडीज, फिनेंस, इकोनॉमिक्स और स्टैटिस्टिक्स का पेपर है ये सिर्फ सिलेक्टेड वही बंदे देंगे जिनको थर्ड पेपर, सिर्फ वही बंदे देंगे जिनको एएओ की वो चाहिए, सीट चाहिए। एएओ है असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर, और स्टैटिस्टिक्स का पेपर वही देंगे जिनको स्टैटिस्टिकल इन्वेस्टिगेटर ग्रेड 2 बनना। तो अब इनका देखते हैं कि इनमें कितने मार्क्स के क्या क्वेश्चन आते हैं। मैथ्स में 100 क्वेश्चन आएंगे, 2 मार्क्स ईच होंगे, 200 मार्क्स का मैथ्स का पेपर होगा टीयर 2 में। इंग्लिश में 200 क्वेश्चन आएंगे, पर क्वेश्चन 1 मार्क का होगा और ये 200 मार्क्स बनाएगा। तो टोटल जो 400 मार्क्स का आपका टीयर 2 बन गया, जिसको एएओ और स्टैटिस्टिकल इन्वेस्टिगेटर नहीं बनना। और जो बाकी जितनी पोस्ट है, इनकम टैक्स, एग्जामिनर, प्रिवेंटिव ऑफिसर, असिस्टेंट इन मिनिस्ट्री, उन सबके लिए इतने पेपर काफी है। सिर्फ एएओ और स्टैटिस्टिकल इन्वेस्टिगेटर के लिए आपको ये 2 पेपर देने पड़ेंगे। जो टीयर 2 क्वालिफाई करेगा उसके बाद फिर नेक्स्ट लेवल आएगा टीयर 3 का। टीयर 3 में पहले क्या था, पहले टीयर 3 ये होता नहीं था। अब क्या हुआ, इंटरव्यू हटा दिए गए हैं, इंटरव्यू के जगह पर एक डिस्क्रिप्टिव पेपर लेके आए हैं। डिस्क्रिप्टिव पेपर जो होगा 100 मार्क्स का होगा और ये 60 मिनट्स में करना होगा, 1 आवर की ड्यूरेशन होगी। और टीयर 1 की 2 आवर्स की ड्यूरेशन होती है और टीयर 2 की दोनों पेपर की 2 आवर्स ईच ड्यूरेशन होती है। टीयर 1 की 2 आवर्स ड्यूरेशन, टीयर 2 की 2 आवर्स ईच ड्यूरेशन और डिस्क्रिप्टिव पेपर की 1 आवर की ड्यूरेशन। डिस्क्रिप्टिव पेपर 100 मार्क्स का होगा। इसके अंदर क्या क्या होता है, ऐसे, लेटर, प्रिसाइज राइटिंग, ये सब आएगी। ये आप इंग्लिश और हिंदी दोनों में दे सकते हैं, ये आपकी अपनी चॉइस है। ये ऐसा नहीं है कि इंग्लिश में ही देना है, इंग्लिश या हिंदी आप अपना मीडियम खुद चूज करिए जिसमें आपको पेपर देना है। अब पॉइंट है ये तो है कि पैटर्न। इसके बाद क्या होता है, टीयर 3 भी अगर आपका क्वालिफाई हो जाता है तो फिर उसके बाद आपका क्या होता है, उसके बाद आपका स्टेप होता है टाइपिंग टेस्ट होता है और कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट होता है, सीपीटी। वो कुछ पोस्ट के लिए होता है, जैसे टैक्स असिस्टेंट के लिए होता है और असिस्टेंट जो मिनिस्ट्री में होता है सीएसएस के लिए होता है सीपीटी और आपका टाइपिंग टेस्ट। उसके बाद आपका पूरा फाइनल काम खत्म हो जाता है। अब पॉइंट ये है कि डिफरेंट सेक्शन है, मैथ, इंग्लिश, रीजनिंग, जीएस, तो इनकी इंपॉर्टेंस क्या है हम वो देखते हैं। इंग्लिश और मैथ्स दोनों ऑलमोस्ट इक्वली इंपॉर्टेंट है, मेन स्कोरिंग सब्जेक्ट होते हैं ये। कम से कम भी 500 मार्क्स और मैक्सिमम 600 मार्क्स ये दोनों मिलकर कैरी करते हैं। 500 मार्क्स तब करेंगे जब 250 इंग्लिश, 50 मैथ्स, यहाँ 50 इंग्लिश एंड यहाँ पे 200, 250 इंग्लिश, 50 एंड 200, 250 मैथ्स। बट अगर डिस्क्रिप्टिव आप इंग्लिश में दोगे तो 100 मार्क्स और ऐड हो जाएंगे। तो इंग्लिश और मैथ्स का जो स्कोरिंग सब्जेक्ट है वो 600 मार्क्स से बन जाएंगे। तो इसको आप बिल्कुल भी नहीं छोड़ सकते, बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको इंग्लिश और मैथ तो अपनी बहुत स्ट्रॉन्ग करनी पड़ेगी, इसके बिना आपका पेपर क्लियर हो ही नहीं सकता। तो इसको, इस पे तो आपका मेन फोकस होना ही चाहिए, इस पे मेन फोकस रखिए। जीएस को लेके इतना टाइम मत लगाइए कि आपकी मैथ और इंग्लिश रह जाए, क्योंकि बहुत एस्पिरेंट जीएस में बहुत टाइम लगाते हैं और इससे उनकी मैथ और इंग्लिश की परफॉर्मेंस वीक हो जाती है। अब पॉइंट ये है कि
जीएस कुछ लोग जो है छोड़ ही देते हैं। मैंने ऐसे भी देखा है जो मैथ इंग्लिश में बहुत अच्छे मार्क्स लाते हैं, टीयर 2 में मैथ में 200 में 190 लाते हैं, इंग्लिश में 170 लाते हैं, पर जीएस में प्री में वो 5, 8 ऐसे मार्क्स लाते हैं। तो ऐसा भी नहीं करना है। जो जीएस का रोल क्या होता है, जो दो एस्पिरेंट बहुत प्रिपेयर करके आए हैं, बहुत इंटेलिजेंट दो कहते हैं एस्पिरेंट्स हैं, उनके बीच में डिफ्रेंशिएट करता है ये। एक के 5 मार्क्स है, एक के 30 मार्क्स है, 25 मार्क्स का गैप आ गया और दोनों हाईली प्रिपेयर्ड है। तो टीयर 2 में ज्यादा गैप नहीं रहता, मैथ में 4-5 नंबर, इंग्लिश में 4-5 नंबर। तो अगर वो यहाँ पे लीड ले गया कोई बंदा जीएस के अंदर टीयर 1 में, तो फाइनल में दिक्कत करेगा। तो इसलिए ये जीएस का पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। अब है रीजनिंग। रीजनिंग से इजीली स्कोरिंग सब्जेक्ट सेक्शन कोई है ही नहीं सीजीएल के अंदर किसी भी कम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। ये आप लेस टाइम के अंदर, टाइम ये कम लेगा और जो आपको मार्क्स देगा वो बहुत ज्यादा देगा। सेम जीएस के साथ भी यही होता है, टाइम कम लेती है, मार्क्स ज्यादा देती है। रीजनिंग में वही है, टाइम कम लेती है कंपैरेटिवली मैथ्स के और मार्क्स ज्यादा देती है, और इसमें स्कोर करना टफ नहीं है। तो मेन पॉइंट हमारा ये है कि इंग्लिश, मैथ, जीएस, रीजनिंग सारे सब्जेक्ट की अपनी इंपॉर्टेंस है, किसी को भी मत छोड़िए। बट ऐसा ना कीजिए कि जीएस को इतना पढ़े कि मैथ्स और इंग्लिश आपका रह जाए, या इंग्लिश और मैथ्स को इतना ज्यादा कर ले कि आप जीएस बिल्कुल ना पढ़ पाए। वो नहीं करना। सबका एक बैलेंस बना के चलना है, सब हर पार्ट का अपनी एक इंपॉर्टेंस है, और इसकी क्या स्ट्रेटेजी रहेगी, कैसे इसको टैकल करना है सब्जेक्ट को, और क्या बुक चाहिए, वो हम आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। थैंक यू।